प्ले किया ना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल? उम्मीद करता हूँ आप सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक हम सब की इज्जतों को महफूज रखे। अल्लाह पाक हम सब पे अपना रहम करे, फजल करे, करम करे। दोस्तों आज आप दोस्तों को मैं लेके आएंगे पानी दिखाने के लिए, खजूरों का बाग दिखाने के लिए। हो सकता है मेरे हाथ मामा आज को आपको मैं दिखाता हूँ। खजूर को पहले मैंने आपको दिखा दिया। अभी ये पानी देखें आप, इसका शोर देखें, व्यू देखें आप। बहुत अपनी की तरह इंजॉय करने आ रही है। क्या कर रहे हैं आप? अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करना, हमारी वीडियो को लाइक करना, बेल आइकन पे दबाना ताकि ये देखें दोस्तों, पानी की स्पीड देखें, पानी का शोर देखें। बहुत ज़्यादा शोर है पानी का। बहुत पब्लिक आता है इधर घूमने के लिए। फैमिलियाँ सऊदी वगैरह के लिए, फैमिलियाँ सऊदियों की, वैसे भी और पब्लिक हारजी भी आते हैं हमारे जैसे, और भी बहुत आते हैं इधर घूमने के लिए। ये पठान लोग आए हैं, ये देशी बांग्लादेशी आदमी हैं। ये पीछे सूरज का व्यू देखें, माशाल्लाह अभी सूरज ग्रूब हो रहा है। अभी एक और चीज़ मैं आपको दिखाता हूँ, शायद कम दोस्तों को पता होगा इसका। ये देखिए दोस्तों, ये क्या चीज़ है? ये कपड़े वगैरह के साथ लगाओ तो ये चिपक जाता है, ये कपड़े के साथ चिपक जाता है पूरा। ये तो पौधा जल गया, लेकिन ये इसका पौधा है। ये देखो, चेक करें आप। देखो दोस्तों, पानी की स्पीड देखें। ऐसे पानी जा रहा है जैसे कोई पानी का दरा खोला हो। ये देखें, क्या करें आप? पानी की आवाज़ में दोस्तों, इसका व्यू देखें। ये देखें पानी, ये देखें माशाल्लाह कितना प्यारा व्यू बना हुआ है। दूसरी साइड में देखते हैं अभी। स्पीड देखें पानी, आवाज़ देखें पानी।